हेलो फ्रेंड्स, वेरी गुड मॉर्निंग। वेलकम टू सस्ती रेसिपीज। मेरा नाम है आमिर और आज हम बनाने जा रहे हैं टोमेटो सूप, वो भी एकदम हेल्दी वाला। जी हाँ, टोमेटो सूप बनाएंगे और ये आपको जाड़ों में बहुत ज्यादा हेल्प करेगा। अगर आपके कोल्ड है या कुछ प्रॉब्लम है गले में या कुछ है तो आप बनाइए हमारी टोमेटो सूप रेसिपी घर में और बिल्कुल इससे आपको हेल्प मिलेगी आपको कोल्ड में। ठीक है, तो आजकल तो भाई टोमेटो बहुत ज्यादा मिल रहे हैं, हर जगह आपको टोमेटो टोमेटो दिख रहे हैं। तो ये बहुत ही ज्यादा फ्रेश टोमेटोज हैं, इसमें देखिए ग्रीन लीव्स भी लगी हुई हैं। तो यहाँ पे हमने टोमेटो सूप बनाने के लिए कुछ इंग्रेडिएंट्स ले रखे हैं। तो भाई इंग्रेडिएंट्स लिस्ट को डिस्कस करने से पहले प्लीज हमारे चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं करा है तो फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन के बटन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलिएगा। सो फ्रेंड्स, फटाफट बिना टाइम वेस्ट करे डिस्कस करते हैं इसके इंग्रेडिएंट्स। सो सबसे पहले मेन इंग्रेडिएंट डिस्कस कर लेते हैं। इसका मेन इंग्रेडिएंट है टोमेटो। सो यहाँ पे हमने 6 to 8 टोमेटोज ले रखे हैं। अगर आपके स्मॉल टोमेटोज है तो आप 10 तक ले सकते हैं। ठीक है, इसके अलावा यहाँ पे ये हमने 3 स्मॉल साइज हमने ऑनियन ले रखी है। अगर आपकी मीडियम साइज है तो आप 2 ले लीजिएगा। कुछ हरा धनिया की हमने डंडियां ले रखी है, नियर अबाउट 1/4 कप आप ले लीजिएगा। इसके अलावा यहाँ पे अगर आप गार्लिक छोटे हैं तो आप 2 ले लीजिएगा, अगर बड़ा है तो आप 1 ले लीजिएगा। यहाँ पे हमने 2 ले रखे हैं। इसके अलावा यहाँ पे हमने ले रखी है एक जिंजर जो कि 2 इंच की है। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे मसालों में हमने ले रखा है 1/2 टीस्पून रेड चिली पाउडर, 1 टेबलस्पून सॉल्ट आप कम ज्यादा कर सकते हैं अकॉर्डिंग टू टेस्ट। इसके अलावा हमने टर्मरिक ले रखा है, यहाँ पे हल्दी पाउडर यहाँ पे 1/4 टीस्पून ले रखा है। काली मिर्ची 8 से 10, बड़ी इलायची को दानों का यूज करेंगे यहाँ पे, एक बड़ी इलायची आप ले लीजिएगा। और शुगर ले रखी है यहाँ पे 2 टेबलस्पून। ये हो गए मसाले। इसके अलावा यहाँ पे हमने एक ब्रेड ले रखी है क्रम बनाने के लिए और यहाँ पे हमने ले रखा है अमूल घी, देसी घी है। ये ऑप्शनल है, चाहे आप उसमें बटर का यूज कर सकते हैं चाहे घी का। तो यहाँ पे हम थोड़ा सा और ज्यादा हेल्दी में जा रहे हैं तो घी का यूज करेंगे। कोल्ड में बहुत ज्यादा हेल्प करता है घी, तो यहाँ पे हम देसी घी का यूज करेंगे। सो फ्रेंड्स, ये हो गए हमारे इंग्रेडिएंट्स। स्टार्ट करते हैं की रेसिपी। तो स्टेप 1 में फटाफट हम अपने टोमेटोज को रफली चॉप कर लेंगे, अनियन को फाइनली चॉप कर लेंगे और जिंजर हो गया, गार्लिक हो गया, आप इसको चॉप कर लीजिएगा छोटा छोटा। तो फटाफट बिना टाइम वेस्ट करे हम इसको चॉप करते हैं और उसके बाद फटाफट चढ़ाएंगे अपना प्रेशर कुकर। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने टोमेटोज को रफली चॉप कर लिया है और ये हमारी अनियन फाइनली चॉप हो गई है। इसके अलावा ये हमने जिंजर और गार्लिक को चॉप कर लिया है। ठीक है, सो फटाफट स्टार्ट करते हैं अपनी रेसिपी और गैस पे चढ़ा लेते हैं अपना प्रेशर कुकर। यह प्रेशर कुकर में ये फायदा रहेगा कि जो आपके टोमेटोज है पूरे तरीके से गल जाएंगे और जितना भी टोमेटोज का फ्लेवर होगा सब पानी के अंदर आ जाएगा। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने प्रेशर कुकर चढ़ा दिया है। फटाफट इसकी फ्लेम को हम ऑन कर लेते हैं और इसमें डालेंगे बहुत थोड़ा सा ऑयल। तो नियर अबाउट 2 टेबलस्पून आप ऑयल डाल दीजिएगा, वेजिटेबल ऑयल का यूज करेंगे यहाँ पे हम। और इसमें टोमेटो को थोड़ी देर भूनेंगे और उसके बाद हम अपने बाकी इंग्रेडिएंट डालेंगे। तो फटाफट हम इसमें ऑयल डाल देते हैं। यहाँ पे अंदाजन आप 2 टेबलस्पून ऑयल डालिएगा। तेल को बहुत ज्यादा नहीं डालना है और इसको फैला लीजिएगा अच्छे से। ये हमारा 2 टेबलस्पून इसमें ऑयल पड़ चुका है और तेल के होने का वेट करेंगे और उसके बाद फटाफट हम इसमें अपने टोमेटोज को डाल देंगे जो रफली चॉप करे थे। सो फ्रेंड्स, ऑयल हमारा हो चुका है। अब हम फटाफट इसमें जो रफली चॉप करे हुए टोमेटोज थे वो डाल देंगे। ये सारे टोमेटोज हमने डाल दिए इसमें। फटाफट इसको चलाएंगे अच्छे से प्रॉपर। अब जो हमने यहाँ पे कुछ मसाले लिए थे एक एक करके इसमें डालते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे हम अपने रेड चिली पाउडर को डाल देते हैं। क्वांटिटी ऑलरेडी हम बता चुके हैं। ये हमारा सॉल्ट हो गया, हल्दी हो गई और ये हमारे खड़ी मिर्ची हो गई। ये हमने बड़ी इलायची के 5 से 6 दाने निकाल लिए हैं। अब ये डालेंगे, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है बड़ी इलायची से। और थोड़ा सा चलाने के बाद शुगर का थोड़ा सा वेट करके हम ऐड करेंगे। अच्छे से प्रॉपर चला लेते हैं। सॉल्ट जो है यहाँ पे हमने 1 टेबलस्पून लिया है, बाकी आप जैसा पसंद करते हो तो हम ज्यादा कर सकते हो अकॉर्डिंग टू टेस्ट। और यहाँ पे हमने ये अदरक है, इसको हमने चॉप करा था और ये हमारे 2 जो है लहसुन के छोटे छोटे और कुछ ये डंडियां हैं, ये सब हम इसमें ऐड कर देंगे। इसको प्रॉपर चला लेंगे अच्छे से। कुछ पानी हम इसमें ऐड करेंगे और ये कुछ जो है टोमेटो छोड़ेगा। ठीक है, तो ध्यान रहे बहुत ज्यादा पानी आपको नहीं ऐड करना है वरना आपको सूप खराब हो सकता है। थोड़ा सा इसको भुनने देंगे ताकि जो हल्दी का थोड़ा महक है वो चली जाए। तो फ्रेंड्स, ये हमारा अच्छे से भुन चुका है। अब हम इसमें थोड़ा वाटर ऐड करेंगे कि टोमेटोज जो है हमारे पूरे तरीके से इसमें डूब जाए। ध्यान रहे बहुत ज्यादा पानी नहीं ऐड करना है, इसकी थिकनेस का भी ध्यान रखना है हमको।
इसको प्रॉपर चला लेंगे अच्छे से। तो टोमेटोज हमारे सारे डूब चुके हैं। अब हम इसमें फटाफट ले लेते हैं कुछ विजल्स, ताकि टोमेटोज हमारे पूरे तरीके से घुल के इसी में मिल जाए। इसको बंद कर देंगे। 4 से 5 इसमें हम सीटी लेंगे। सीटी को चेक कर लीजिएगा एक बार प्रॉपर आ रही है कि नहीं आ रही। सो वेट करते हैं 5 मिनट, उसके बाद मिलते हैं सीटियों के बाद। सो फ्रेंड्स, जब तक हमारे टोमेटो जो है गल रहे हैं, फटाफट हम अपना एक तरफ पैन चढ़ा लेते हैं और उसमें हम पैन में लेंगे 2 टेबल स्पून देसी घी और उसमें हम अपनी जो अनियन चॉप करी हुई रखी थी उसको करेंगे फ्राई। जी हाँ, तो यहाँ पे देसी घी या आप ले सकते हो बटर, ठीक है, अमूल का बटर आप यूज कर सकते हो। रेस्टोरेंट्स वगैरह में बटर का यूज करते हैं, क्योंकि यहाँ पे हम थोड़ा सा हाइजीनिक बना रहे हैं। यहाँ पे हम यूज करेंगे देसी घी का। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने पैन चढ़ा दिया है अनियन को फ्राई करने के लिए। यहाँ पे हम 2 टेबल स्पून घी का यूज करेंगे। सो फ्रेंड्स, इसमें हमने 2 टेबल स्पून घी डाल दिया है। देसी घी का यूज कर रहे हैं यहाँ पे हम। बहुत ज्यादा हेल्प करता है कोल्ड में ये। और घी को होने के बाद इसमें हम अनियन को ऐड कर देंगे। और अगर आप बहुत ज्यादा टेस्ट को प्रायोरिटी देते हैं, रेस्टोरेंट टाइप का बिल्कुल टेस्ट चाह रहे हैं, तो यहाँ पे आप देसी घी की जगह बटर का यूज कर सकते हैं। अमूल का बटर यूज करिएगा, बट बटर के साथ में आप थोड़े से ऑयल का यूज जरूर करिएगा, वरना आपका बटर जल सकता है। ठीक है, तो यहाँ पे इसका होने का वेट करते हैं और फटाफट हम इसमें डाल देते हैं अपनी अनियन। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारा घी हो चुका है। अब हम जो हमने अनियन ली थी यहाँ पे चॉप करी हुई, पूरी अनियन हम इसको डाल देंगे। फटाफट इसको चला लेते हैं अच्छे से। बहुत ज्यादा अनियन को नहीं करना है, ना जलाना है, बस इसको हमको मुलायम करना है। इसको आप गोल्डन ब्राउन ना कर लीजिएगा, वरना आपका जो टेस्ट है वो बात नहीं आएगी। हमें सिर्फ अनियन को यहाँ पे मुलायम करना है और फ्लेम को बंद कर देना है। उसमें भी हमारी 4 से 5 विजल आ चुकी है। अभी अनियन हमारी लमसम मुलायम हो चुकी है। 1 मिनट हम इसको थोड़ा सा और देते हैं और उसके बाद अपने कुकर को हम फटाफट ओपन कर लेते हैं। इसकी फ्लेम को हम बिल्कुल लो कर देंगे। सो फ्रेंड्स, ये हमारे टोमेटो पूरी तरीके से गल चुके हैं। फटाफट हम इसकी लिड को ओपन कर लेते हैं और देखते हैं। इसको प्रॉपर एक बार अच्छे से हम चलाएंगे। बिल्कुल टोमेटोज हमारे घुल चुके हैं इसमें और इसको हम अच्छे से फिल्टर कर लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, तभी टोमेटोज का फ्लेवर आना था, सब ये पानी के अंदर आ चुका है। सारा फ्लेवर टोमेटोज ने अपना छोड़ दिया है। अब हम इसको प्रॉपर मिक्स करके इसको फिल्टर कर लेते हैं। हमने ये टोमेटोज को अपने पूरे तरीके से फिल्टर कर लिया अच्छे से। जितना भी इसमें निकलना था टोमेटो का प्योरे सब निकल गया है, प्रॉपर सब पानी के अंदर आ गया है और बहुत ही अच्छी इसमें से अभी से स्मेल आने लगी है। और यहाँ पे हम जो अनियन को फ्राई कर रहे थे घी में, बहुत लाइटली फ्राई करा था इसको, सिर्फ अनियन को मुलायम करा था। अब हमने इसको प्रॉपर अच्छे से हीट कर लिया है। अब हम अपना टोमेटो प्योरे पूरा इसमें डाल देंगे। अब इसमें कम से कम हम 5 से 8 मिनट देंगे और प्रॉपर हम इसको थिक करेंगे अच्छे से। सारे जो अनियन के फ्लेवर्स हैं वो पूरे सूप के अंदर आ जाने चाहिए। जब पूरे फ्लेवर्स ये हमारे अनियन के सूप के अंदर आ जाएंगे, तब हम इसको एक बार ग्राइंड कर लेंगे। ठीक है, अगर आपके पास ग्राइंडर हो तो ग्राइंड से कर लीजिएगा, या आप हैंड ग्राइंडर ना हो तो आप इसको मिक्सर में डाल के सिंपल कर लीजिएगा। प्रॉपर इसको 5 से 8 मिनट देंगे हम इसको। ये देखिए इसमें प्रॉपर इसमें आ रहा है, तो इसको प्रॉपर हम होने देंगे, खोलने देंगे अच्छे से। और तब तक ये हो रहा है हमारा, फटाफट अपना हम एक तवा चढ़ा लेते हैं और इसमें अपने क्रम्स को अच्छे से फ्राई कर लेते हैं। क्रम्स भी यहाँ पे हम घी में फ्राई करेंगे, ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो अमूल बटर में कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हम पूरे तवे पे अच्छे से प्रॉपर घी लगा देंगे। आप डीप फ्राई करना चाहो डीप फ्राई भी कर सकते हो, ऑप्शनल है। यहाँ पे हम इसको नॉर्मल तवे पे अच्छे से फ्राई कर रहे हैं। भाई सस्ती रेसिपीज़ है तो वेस्टेज कम करेंगे, वरना सस्ती रेसिपीज़ का जो है नाम हो सकता है बदनाम। तो यहाँ पे हम डीप फ्राई ना करके नॉर्मल फ्राई करेंगे। और इसमें फिर भी देखिएगा आपने कितना क्रिस्पी बनाएगा। ये छोटे छोटे हमने पीसेज में कर लिया है इसको, ब्रेड को। आप चाहो तो कॉर्नर्स हटा सकते हो, यहाँ पे हमने कॉर्नर्स नहीं हटाए, वेस्टेज बिल्कुल भी नहीं करी। ये हमारे टूटे ना, बहुत ही लाइट चम्मच यूज़ करना है या स्पैचुला का यूज़ आप कर सकते हैं। फ्लेम को लो कर लीजिएगा। इसी तरीके से हम सारे पलट देंगे। ठीक है, ये क्रम्स को हमने सारे पलट दिया है और नेक्स्ट साइड पे घी लगाएंगे अच्छे से। सूप का भी ध्यान रखिएगा, उसकी थिकनेस ना बहुत ज़्यादा करनी है ना बहुत कम करनी है। और ये क्रम्स आप जब डालिएगा जब इसको सर्विंग कर रहे होइएगा। फ्लेम को हम बंद कर देंगे, देखिए ये तवा देर तक गर्म रहेगा। ये प्रॉपर तरीके से हमारे कॉटन रेडी हो गए। अब हम फ्रेंड्स फटाफट चलते हैं अपने सूप की तरफ। चलिए फटाफट सूप की थिकनेस को भी चेक कर लेते हैं। हमारा ये सूप की थिकनेस भी प्रॉपर आ चुकी है अच्छे से। अब हम फटाफट इसमें अपना लास्ट इंग्रेडिएंट भी ऐड कर लेते हैं। ये लास्ट के लिए रोक के रखा था शुगर, फटाफट इसमें डाल देते हैं हम सारी शुगर। 2 टेबल स्पून शुगर ली थी यहाँ पे हमने, और इसको अच्छे से चला देते हैं। प्रॉपर इसको अच्छे से घुल जाने देंगे और उसके बाद फ्लेम को हम कर देंगे क्लोज। और उसके बाद जो भी इसमें अनियन है उसको हम प्रॉपर सूप को हम
कूल डाउन होने देंगे और ग्राइंड कर लेंगे मिक्सर में। अगर आपके पास हैंड ग्राइंडर हो तो उससे भी आप कर सकते हैं ग्राइंड। प्रॉपर इसमें बॉयल आ चुका है, शुगर हमारी प्रॉपर मिक्स हो चुकी है इसके अंदर। अब हम इसकी फ्लेम को कर देंगे क्लोज। सो फ्रेंड्स, ये सूप को हमने प्रॉपर मिक्सर में हमने ग्राइंड कर लिया अच्छे से। बहुत ही अच्छी स्मेल आ रही है। फटाफट हम बिना टाइम वेस्ट करे इसको जो है सर्विंग की तरफ ले चलते हैं और इसको सर्विंग करके आपको दिखाते हैं अच्छे से। सो फ्रेंड्स, हमारे टोमेटो सूप पूरे तरीके से तैयार है और इसमें हमने कुछ ऊपर से थोड़ी सी गार्निशिंग कर दी है, कॉटन डाल दिए हैं और कुछ धनिया की पत्ती डाल दी है। तो पूरा मजा लीजिए सूप का। और मुझे तो बहुत तेज भाई सर्दी है, मैं फटाफट अपने सूप को पीऊंगा। सो फ्रेंड्स, अगर आपके घर में किसी को सर्दी है, कोल्ड है, तो इस रेसिपी को जरूर ट्राई करिएगा। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज हमारे इस रेसिपी को लाइक करिएगा और अपने प्यारे प्यारे कमेंट्स करिएगा। और अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो फटाफट बिना टाइम वेस्ट करे हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, ताकि इसी तरीके की अच्छी और सस्ती सस्ती रेसिपीज आपको देखने को मिल सके। फटाफट बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दीजिएगा, इससे आपको जल्दी से जल्दी नोटिफिकेशन मिलेगा। ओके फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं नई रेसिपी लेके। बाय बाय, टेक केयर।